मोको लाइट बंद करके अपने पोर्ड में सोने जाता है और जैसे ही वो सोने जाता है तो उसको थोड़ी देर में नींद आने लग जाती है और थोड़ी देर में दीदी वहां पर खर्राटे लेने लग जाती है तो उसका दिमाग खराब हो जाता है और वो चिल्लाने लग जाता है। फिर वापस थोड़ी देर में सो जाता है। दीदी वापस से खर्राटे लेना चालू कर देती है तो मोको को नींद आ नहीं तो उसको डिस्टर्ब हो जाती है और वो दीदी के पास आता है, दीदी के मुंह पे टेप लगाकर वहां से चला जाता है। फिर थोड़ी देर बाद वो टेप भी खुल जाती है और दीदी जोर जोर से खर्राटे लेना चालू कर देती है। मोको को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है, वो दीदी को रूम के बाहर फेंक देता है और खुद अंदर रूम में जाके सो जाता है। जैसे ही मोको सोता है और उसको बढ़िया नींद आने लग जाती है तो वो सपने देखने लग जाता है। सपने देखते देखते वो नल के आसपास घूम रहा था तो वहां पर नल पे खड़ा होकर टॉयलेट करने लग जाता है। तो मोको अपने पोर्ड में देखता है तो मोको असली में भी टॉयलेट कर देता है और वो रोने लग जाता है।